राजस्थान और मध्य प्रदेश, दो राज्यों में बच्चों की मौतों ने देश को हिला कर रख दिया। क्या बच्चों को दी जा रही कफ सिरप ही उनकी जान की दुश्मन बन गई है? क्या उन सिरप में कोई जहरीला तत्व मिला है जो किडनी तक को नुकसान पहुंचा रहा है? केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने साफ कहा, जिन सैंपल्स की जांच हुई उसमें किडनी को नुकसान पहुंचाने वाले जहरीले तत्व नहीं पाए गए, ना डाई एथिलीन ग्लाइकॉल ना एथिलीन ग्लाइकॉल। लेकिन अब बड़ा सवाल ये है, अगर सिरप में जहर नहीं था तो फिर बच्चों की जान किसने ली? कमेंट जरूर करें।